adopt the council desire that he comes back on the back of the meeting. The salam, the salam, Allah, and God in the beacon, Allah, the way in my with thee. وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم والحبيب الدار الطيب. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آله وأصحابه يا سيدي يا حبيب الله. صلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آله وأصحابه يا سيدي يا حبيب الله. عزیز طلبا، اللہ کریم کے فضل سے، اللہ کریم کی عنایت سے ہم اس کے گھر میں حاضر ہیں اور اس کے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تذکرہ جمیلہ سے اپنی سماعتوں کو بھی اور اپنی زبانوں کو بھی محدود کرنے کی سعادت حاصل کر رہے ہیں. میں اس خوبصورت موقع کے انعقاد پہ عزیز محمد عثمان رضا صاحب کو ہدیہ تقریب پیش کرتا ہوں جو انتہائی ذوق کے ساتھ ماہانہ بنیادوں پہ اس محفل کا انعقاد کرتے ہیں. میرا مشاہدہ یہ ہے کہ دو کام اگر انتظامیہ دیانت داری کے وجودوں کا پہلا دے اور اس کا ذوق سلامت رہے تو دو کام جنگل میں بھی شروع کیے جائیں تو وہ رکتے نہیں یا ہو کے رہتے. ایک اگر نہیں کسی بیگانے میں بھی کوئی صاحب ذوق مسجد کا کام شروع کر دے اور امانت داری کا لحاظ رکھے تو مسجد نہیں رکتی بلکہ رہتی. اور دوسرا 11ویں شریف کو اللہ کریم نے یہ شرف قبولیت عطا فرما رکھا ہے اگر انتظامیہ کا ذوق سلامت رہے اور دیانتداری سلامت رہے تو 11ویں بھی اگر جنگل میں بھی شروع کی جائے تو یہ رکتی نہیں ہے پھر یہ چلتی رہتی ہے. حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس پہ مبارک ہو اور آپ کی 11ویں کو اللہ کریم نے اتنی پذیرائی عطا فرما رکھی ہے. تو آج 11ویں شریف کا پروگرام ہے اور اس میں عنوان درس ضیاء النبی ہے. وہ نبی مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی روشنیوں کی بات کرنی ہے. ظاہر ہے ہمارے پاس مدینے والے کی جتنی روشنی ہے وہ نبات اعظم ضیاء الامت حضرت جسٹس پیر محمد کرم شاہ اجری رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے در بھی خیرات ہے. عام طور پر سر مطلب میں نے آپ کی خدمت میں قرآن مقدس کی ایک آیہ مبارکہ تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا ہے. اس کے اوپر تھوڑی سی تشریح آپ کی خدمت میں عرض کیے دیتا ہوں. اللہ کریم ہمارا خالق بھی ہے، مالک بھی ہے، خدا بھی ہے. اللہ کریم نے ہمیں دو چیزوں سے ملا کے بنایا ہے، ایک انسان کا جسم ہے اور ایک انسان کی روح ہے. انسانی جسم اربع عناصر سے ہے، آگ سے، پانی سے، ہوا سے اور مٹی سے. ان چار چیزوں کو ملا کر کے اللہ کریم نے انسان کا جسم بنایا. عجیب ہے ویسے جب اپنے آپ کو بندہ دیکھتا ہے کہ کمال ہے، یہاں آگ اور پانی کی جگہ نہیں ڈالی ہوئی. انسان کے وجود میں آگ اور پانی نے جب بھی ڈالی ہوئی ہے. کمال قدرت ہے، کمال سنائی ہے اس کی، کمال اس کی قدرت کی قدرت کاری ہے کہ انسان کے جسم کو مجموعہ اعضاء بنایا ہے لیکن پورا جسم ایک دوسرے کا خیر خواہ ہے. پورا جسم ایک دوسرے کا خیر خواہ ہے. تو انسان کا جسم اربع عناصر سے بنا ہے، آگ سے، پانی سے، ہوا سے اور مٹی سے. تو اس کی خوراک کا بھی اللہ کریم نے انتظام انہی چار عناصر سے کیا ہے.
انسانی جسم کی جتنی خوراک ہے وہ ساری کی ساری انہیں چار عناصر سے تیار ہوتی ہے اور پھر انسان ان سے متلذذ ہوتا ہے. انسان کی روح یہ عالم بالا سے ہے, اور اگر اس کے مقام کی لطافت سمجھنا چاہیں آپ کو جو علماء ہیں, میں آیت پڑھ کے صرف ترجمہ کر دوں گا, تشریح کروں گا تو بات لمبی ہو جائے گی. اللہ کریم نے انسان کی روح کی بات کرتے ہوئے ارشاد فرمایا, فرمایا جب میں نے اس کا جسم بنا دیا, ونفخت فیہ من روحی, بلا تشبیہ بلا تفصیل, ہر چند کے ہو مشاہدہ یہ حق کی گفتگو بنتی نہیں بابا و ساگر کہے بغیر, ہر چند کے ہو مشاہدہ یہ حق کی گفتگو بنتی نہیں بابا و ساگر کہے بغیر, اس لیے کہ حقیقت کی بھی بات کرنی ہو تو کسی مجاز کے پیالے میں ہی ڈال کے شراب پلانا پڑتا. اب آپ یہاں سے اندازہ فرمائیں کہ آپ کی روح کا مقام کتنا بلند ہے, یہ آئی کہاں سے, اس کو کہتے ہیں اے دائر لاہوتی. یہ ہے وہ دائر لاہوتی, یہ لاہوت کا مقام وہ ہے. آپ بہت بلند سے آئے ہیں, اب ان دونوں چیزوں کو اللہ کریم نے جمع کر دیا ہے, انسان کا جسم بھی اور انسان کی روح بھی. روح آپ میں بالا سے آئی ہے, حریم قدس سے آئی, حریم ناز سے آئی, حریم کبریا سے آئی, تو اس کا رزق بھی اللہ کریم نے وہیں سے بھیجا ہے. اب ہم پہلے جسمانی رزق کی بات کر لیتے ہیں, پھر روحانی رزق کی بات کریں. بلائے کو ہم جب اپنے جسم کا رزق دیکھتے ہیں تو سرگودا کی سرزمین سے ہمیں کچھ مل رہا ہے, آپ سب آپ کی سرزمین سے ہمیں چاول مل رہے ہیں, کوئٹہ کی سرزمین سے ہمیں اخروٹ اور بادام مل رہے ہیں, اور شمالی علاقہ جات میں جائیں تو مزید میوہ جات ملتے ہیں. مختلف علاقوں کو اللہ کریم نے مختلف سوغاتیں عطا فرما رکھی ہیں, تو مختلف کتابیں ارضی یہ مصدر ہیں جسمانی رزق کے, لیکن اگر تھوڑا سا ان کے پیچھے جھانک کے دیکھیں تو ایک اور منظرنامہ نظر آتا ہے, اور وہ صوفیہ کی نظر سے, صوفیہ کی نظر سے باطن لوگوں کی نظر سے دیکھیں, اس کے پیچھے ایک بہت خوبصورت منظرنامہ نظر آتا ہے, اور وہ یہ ہے حضرت شیخ عبدالکریم البصراوی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ, یہ حضرت شیخ عبدالعزیز دلپاک کے بھی شیخ ہیں, وہ فرماتے ہیں کہ جب اللہ کریم نے زمین کو پیدا فرمایا تو زمین چٹیل تھی, اس کے اوپر زندگی کا کوئی نشان نہیں تھا, اس کے اندر روئیدگی کی کوئی صلاحیت نہیں تھی. پھر جب اللہ کریم نے چاہا کہ اس زمین کو آباد کیا جائے تو اللہ کریم نے 70,000 ملائکہ کی جماعت کو بھیجا اور ان کے ذمہ لگایا کہ تم زمین پہ جاؤ اور زمین کے چپے چپے کے اوپر گردش کرو اور میرے محبوب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس میں مبارک کا وظیفہ کرو. 70,000 فرشتے آئے, انہوں نے زمین کے چپے چپے کے اوپر نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس میں مبارک کا وظیفہ کیا. پھر اللہ کریم نے 70,000 ملائکہ کی جماعت کو بھیجی اور اس جماعت کے ذمہ لگایا کہ تم زمین پہ جاؤ اور وہاں جا کے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے محاسن بیان کرو, محامد بیان کرو, میرے نبی کی خوبیاں بیان کرو, میرے نبی کی نام بیان کرو. جب اللہ کریم دینے والا ہو اور فرشتے وصول کرنے والے ہوں تو اس میں استعادہ اور استعمال والی کوئی بات نہیں. حضرات محترم, فرشتے آئے اور انہوں نے زمین کے چپے چپے کے اوپر نعت خوانی, میرے آقا کے محامد بیان کیے, حضور کے مناقب بیان کیے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے محامد بیان کیے. پھر اللہ کریم نے ایک جماعت 70,000 کی اور بھیجی اور اس کے ذمہ یہ لگایا کہ تم زمین پہ جاؤ اور وہاں جا کے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی دارِ گرامی کے اوپر درود و سلام پڑھو. یہ تین وظیفے ہوئے, 70,000 ملائکہ کی جماعتیں آتی رہیں اور انہوں نے آ کے یہ وظیفے کیے تو پھر زمین کو نمی نصیب ہوئی.
जब आशिक के सामने महबूब का जिक्र किया जाता है तो उसकी आंखें बहना शुरू हो जाती हैं, तो जमीन की आंखें बहने लगी, जमीन का जिक्र पिघलने लगा, आंखें बहने लगी और वो खराजे मोहब्बत पेश करने लगी, तो जमाना उसको चश्मे कहने लगा। जमाना उसको चश्मे कहने लगा। वहां से फिर दरिया जारी हुए, फिर नहरें जारी हुई और फिर जमीन के ऊपर ये पानी फैला और ये सारी की सारी जमीन के ऊपर ये जितनी दोईदगी है, ये जितनी हरियाली है, ये जितना जिंदगी का सामान है, अगर इसके पीछे आप झांक के देखें तो आपको इसमें मोहम्मद खड़ा नजर आए। आपको नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के महासिर की आवाज आए और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर दुरूद सलाम की आवाज आए। बल्कि मैं यूं कहूंगा कि आज के बाद आपका जायका बदल जाए। आप बाजार से सेब लाते हैं, उसका टेस्ट तो आप पहले भी लेते हैं, लेकिन आज जब सेब खाएंगे तो जरा उससे पूछ तो लीजिए, तू कहां से आया, तू कहां से आया है? तो वो कह देगा कि मैं आया तो क्वेटा की सरजमीन से हूं, मैं आया तो कश्मीर से हूं, मैं आया तो शुमाली इलाका जात से हूं, लेकिन जेब खाली नहीं है मेरी, मेरी जेब में इसमें मोहम्मद की बरकतें भी मौजूद हैं, दरूद सलाम की बरकतें भी मौजूद हैं, नाक खानी है मुस्तफा की बरकत भी मौजूद है। सुभान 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 ये जो कुछ मैंने अर्ज किया पुराने मुकद्दस की तईद की आप सवाल फरमा है। फरमाया बाजार का मगर मालिकुल लशै खाइश, हमने हर जिंदा चीज की जिंदगी की डोरी पानी के साथ बांध रखी, हमने हर जिंदा चीज की जिंदगी की डोरी पानी के साथ बांध रखी है, तो ये पानी दुरूद व सलाम के नतीजे में जारी हुआ, इसमें मोहम्मद के वजीफे के नतीजे में जारी हुआ और नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के महासिर और महामिन बयान करने के नतीजे में जारी हुआ। तो आज के बाद जब आप कोई भी दुरूद खाएं तो फिर बनता तो है कि पहले दुरूद पढ़ लें, फिर बनता तो है ना कि एक दफा आप सैयदना करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पढ़ लें। सुभान सुभान अल्लाह। मुझे बिस्मिल्लाह के अंदर भी यही फलसफा नजर आता, ये जो इरशाद फरमाया कि जब भी कोई चीज खाओ तो बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ो, अब वो चीज जो इतनी बरकतें लेके आ रही है तो आपके मुंह तक आ रही है और आपको इसकी एनर्जी देनी है, इसने आपको तवानाई देनी है, इसने आपके जिस्म को कुवत देनी है, इतना तो बनता है ना कि आप बिस्मिल्लाह पढ़ के उसका इस्तेमाल तो करें ना। बिस्मिल्लाह दिया है, बिस्मिल्लाह दिया है, बिस्मिल्लाह इनका पार नहीं। तो ये है आपके जिस्मानी इज्जत की दास्तान। आला हजरत फाज़िल रेवी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने क्या खूबसूरत इरशाद फरमाया, आसमान खान जमीन खान जमाना मेहमान किसका है, शाहे वाला तेरा। आसमान भी दस्तर खान है और जमीन भी दस्तर खान है और जमाना मेहमान है किसका, शाहे वाला तेरा। सबको तो आपके इसमें मुबारक की खैरात मिल रही है, आपके ऊपर दरूद सलाम की खैरात मिल रही है और आपकी नाम की बरकतें सबको मिल रही हैं और सबकी जिंदगी का तसलसल कर रहा है। गल्ला हो, अनाज हो, फल हो, फ्रूट हो, जो कुछ भी है इसके अंदर इसमें मोहम्मद की बरकत मौजूद। अब आते हैं रूह की तरफ। अल्लाह करीम हमारी रूह का भी लाजिक है और सिर्फ हमारा नहीं, उसने पहली उम्मतों को भी रिज़्क़ अता फरमाया। इतनी बड़ी बात है, इतनी बड़ी बात है, इतनी बड़ी बात है। अब मैं सोच रहा हूं तो मेरे जिस्म के अंदर मेरी रूह बचत कर रही है। मैं आपको इतनी बात, इतनी बड़ी बात आपके सामने करने जा रहा हूं कि अभी मैंने बात शुरू की है तो मेरे अंदर एक हलचल बची हुई, एक तलाकुम है मेरे जिस्म के अंदर मेरी रूह बचत कर रही है। अल्लाह ने तमाम उम्मतों को रिज़्क के रूहानी की अता फरमाया, लेकिन सबके लिए ज़ाब्ता ये था, सहाबे ने किताबें भेजी
और वो तख्तियों की सूरत में थे, जनाब आदम अलैहि सलाम के मानने वालों के लिए रूहानी नजर गुजारा लेकिन तख्तियों के ऊपर। फरमा इससे इस्तेफादा करो और अपनी रूहानी बारीकी का इंतजाम करो। हजरत नूह अलैहि सलाम के मानने वालों के लिए भी तख्तियां वहीं से इस्तेफादा, जनाब हजरत इब्राहिम अलैहि सलाम के मानने वालों के लिए भी तख्तियां वहीं से इस्तेफादा, जनाब हजरत इस्माइल अलैहि सलाम के मानने वालों के लिए भी तख्तियां वहीं से इस्तेफादा, हजरत मूसा के ऊपर औलाद उतरी तख्तियों की सूरत में वहीं से इस्तेफादा, हजरत दाऊद के ऊपर जबूर उतरी तख्तियों के ऊपर वहीं से इस्तेफादा, हजरत ईसा अलैहि सलाम के ऊपर इंजील उतरी तख्तियों की सूरत में वहीं से इस्तेफादा। अब आप जरा गिनती करें कि कितने लोगों के लिए यही कायदा और यही ज़ाब्ता चलता रहा। 1 लाख जो 20,000 या कमोबेश अंबिया किराम के मानने वालों के लिए यही ज़ाब्ता है कि तख्तियों से इस्तेफादा करो, तख्तियों से। लेकिन अल्लाह हू अकबर, जब उम्मत मुस्तफा की बारी आई तो फरमाया महबूब हमने आपकी उम्मत का रूहानी नज़र आपके कलबे मुनीर के ऊपर ला दिया। जागते हुए या नींद की हालत में ज्यारत हुई तो कदम चूमने की सादत हासिल करता हूं, उनके कदमों से लगता हूं, उनके कदमों से लग जाऊं। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। किसकी ख्वाहिश नहीं, किसकी ख्वाहिश नहीं होगी, किसकी ये तलब नहीं होगी, किसका ये रोग नहीं होगा, किसका अंदर नहीं बोल रहा कि मुझे ये सादत नसीब हो जाए। खुश भक्तों गर्म हो गया तुम, कदमों को लगने पे तरसते हो कि कदमों से लग जाए, अल्लाह ने तुम्हें सीने मुस्तफा से लगा दिया। नजर बदल जाती है तो नजारा बदल जाता है, एहसास बदलने की जरूरत है। ये हिकायत नहीं, रिवायत नहीं, किस्सा नहीं, कहानी नहीं, खुदा पर कुदूस का कलाम है, अल्लाह करीम की पाक किताब है, नतवा इल्हाम है। कितनी देर तक आप कुरान पाक की तिलावत करते हैं उतनी देर तक आप सीने मुस्तफा से जुड़े। जिनके कदमों की बरकत ये है, उनके कदमों से लगने वाली बेटी उलमा फरमाते हैं कि वो काबिल से अफजल, वो काबिल से, वो बैतुल महबूब से अफजल है, अर्शे उला से अफजल है। जिनके कदमों से लगने वाली बेटी अर्शे उला से अफजल है, उनके सीने से अल्लाह तुझे लगा दे तो कितना शुक्राना अदा करना चाहिए, कितना शुक्राना अदा करना चाहिए। फरमाया महबूब हमने आपकी उम्मत का रूहानी रिज़्क आपके कल्बे मुनीर के ऊपर नाज़िल किया है। अच्छा, फिर आगे हुस्ने तरतीब देखें, आगे हुस्ने तरतीब देखें। इस रिज़्क ने यहां से सफर शुरू किया, यहां से सफर शुरू करके इसने ज़हन मुस्तफा का सफर, फिक्र मुस्तफा का सफर। अब जितनी बड़ी शख्सियत होती है उसकी फिक्र भी उतनी बुलंद होती है। आप तो इकबाल की फिक्र को नहीं समझ पाते और उसको सलाम करते हैं, इकबाल कमाल है तेरी फिक्र। हम तो हुजूर ज़ियाउर रहमत की उलूम फिक्र को समझ नहीं पाते और हैरान होकर कहते हैं ज़ियाउर रहमत तेरे ऊपर लाखों सलाम। हजरात, मेरे मुस्तफा, जिनके कलमों से लगने वाली मिट्टी अर्शे उला से अफजल है, उनकी फिक्र कितनी बुलंद होगी। वहां से इसने सफर किया, वहां से इसने सफर किया।
और सफर करके फिर इसने जुबान मुस्तफा को छू, जुबान मुस्तफा का नमस हासिल किया, जुबान मुस्तफा को जुम्मा, और फिर इसने जुबान मुस्तफा से लबे मुस्तफा को छू, लबे मुस्तफा को छूम के फिर जब ये कुरान बाहर आया तो हजरत सिद्दीक अकबर की समात है दामन की सूरत में, खलीफा अल-कुबरा की समात है दामन की सूरत में, जैन बिन हाफसा की समात है दामन की सूरत में, और हजरत मौला कायनात शेर खुदा रब के ताब ताना धो की समात है दामन की सूरत में पेश है, और वो अपनी समातों के जरिए फिर अपने सीने का शुक्र महसूस करते हैं। अच्छा, आप मुझे एक बात बताएं कि अगर कभी मौका मिला तो हजरे अस्वद को कितने प्यार से चुकाऊंगा, अगर कभी मौका मिला तो हजरे अस्वद को कितने प्यार से चुकाओगे। अल्लाह हू अकबर, अल्लाह हू अकबर। सच्ची बात ये है कि जब कोई अल्लाह का बंदा जिसको कुछ उसने अपने प्यार की नमक बख्शी, जब काबतुल्लाह के ऊपर उसकी पहली नजर पड़ती है ना, उसकी चीखें निकल जाती, मैं कम आया इंसान, मैं फरूम आया इंसान, मेरी हैसियत क्या, मेरी औकात क्या, और मैं कहां खड़ा हूं, मेरी आंखों की पुतलियों के सामने क्या नजारे हैं, क्या नजारे हैं जिनके ऊपर मेरी नजर पड़ रही है। और फिर मताफ में जब बंदा तमाम करते हुए हजरे अस्वद के सामने आता है तो लोग जानों के ऊपर खेल के हजरे अस्वद को चूमते, जानों के ऊपर खेल के हजरे अस्वद को चूमते, हालांकि मुतबादल सूरत भी मौजूद है, इस्तेमाल कर लो, नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के इरशाद गिरामी है कि हजरे अस्वद ये अल्लाह के दाएं हाथ के कायम मकाम है, जिस जिस बंदे ने हजरे अस्वद को छूना होगा या इस्तेमाल किया होगा हजरे अस्वद मैदान माशर में उसकी शफाअत करेगा। मैं बस खुश मजाज मौलवियों से कहता हूं कि अगर हजरे अस्वद को मेरा नाम भी पता है, मेरे बाप का नाम भी पता है, तो उसको ये याद है कि इसने मुझे चूमा था, तो जब हजरे अस्वद को अल्लाह ये इल्म दे सकता है तो मुस्तफा को अल्लाह दे सकता है। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु हजरे अस्वद के सामने आए, उसको चूमने लगे, तो आपने इरशाद फरमाया कि हजरे अस्वद मैं जानता हूं कि तू जाती तौर पर कोई नफा नुकसान नहीं दे सकता, अल्लाह की अता से दे सकता है, जाती तौर पर तू कोई नफा नुकसान नहीं दे सकता, मैं तुझे इसलिए चूम रहा हूं कि मेरे महबूब ने तुझे चूमा है। उशाक हजरे अस्वद को इसलिए चूमते हैं कि वो गौसा गाहे, फिर बोले वो गौसा गाहे, फिर बोले वो गौसा गाहे, फिर प्यार से बोले वो गौसा गाहे। अब आइए इस लफाफत की तरफ जहां मैं आपको लाना चाहता हूं, भाई कुरान मुकद्दस जो है ना ये कलाम इलाही है और कलाम इलाही का अपना मर्तबा है, इसके शायान शान है कि मेरे नबी के नाम किसको चूमे और ये गौसा गाहे मुस्तफा हो, इसके ये शायान शान है कि नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के लब इसको छूमे। तो जब आप कुरान मुकद्दस की तिलावत फरमा रहे थे तो जो जो हर्फ आपकी जुबान से आपके लबों से निकलता था मेरे नबी के लब उसको छूमते थे और फिर वो लब बाहर आता था, गोया कुरान मुकद्दस के जितने हुरूफ हैं वो गौसा गाहे मुस्तफा है, जितनी आयात हैं वो गौसा गाहे मुस्तफा है, जितनी सूरतें हैं वो गौसा गाहे मुस्तफा हैं, और जितने पारे हैं वो गौसा गाहे मुस्तफा हैं। हजरे अस्वद को चूमने वाले तो कहीं जिंदगी में एक दफा, दो दफा, चार दफा साबित हासिल करेंगे, बस तुम नीयत बदल लो, थोड़ा सा अपने मजाज में लताफत पैदा कर लो, लताफत पैदा कर लो, यहीं पे गौसा गाहे मुस्तफा को चूमने की लज्जत नसीब होती है।
कुरान की तिलावत किया करो। एक तो आपके यहाँ रूहानी बेजक है, आपकी रूह की बाबीती का इतना होगा, दूसरा जब आपकी नीयत बन जाएगी कि मैं बोसा काहे मुस्तफा पे बोसा दे रहा हूँ, तो फिर हजरे अस्वद को चूमने से ज्यादा नजर इसमें आएगी, इसलिए कि हजरे अस्वद को फिर भी पत्थर है और ये तो कलाम इलाही है, ये तो कलाम इलाही है। तो इल्लाह यरज़ुकु मन यशाउ बिग़ैरि हिसाब, अल्लाह करीम जिसको चाहता है उसको बगैर हिसाब के रिज़्क अता फरमाता है। कहानियां बहुत सारी हैं, इसके ऊपर बातें बहुत सारी हैं, इसके ऊपर लताफतें बहुत सारी हैं, ये फिर कभी इंशाअल्लाह अर्ज करेंगे। आज की महफिल में इतनी ही गुंजाइश थी, मैंने आपकी खिदमत में दरसे ज़ियाउन नबी पेश कर दिया है। हमारी दुआ है कि अल्लाह करीम हुज़ूर सैयदी ज़ियाउल हक़ रहमतुल्लाह तआला अलैह के दर्जात को बुलंद फरमाए, और हुज़ूर शहंशाह बगदाद कोशिश समदानी कुतुब रब्बानी हज़रत शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी रहमतुल्लाह तआला अलैह के मज़ीद दर्जात बुलंद फरमाए, और आपकी निगाह करम अल्लाह करीम हमें नसीब फरमाए। और साथ ये भी दुआ किया करें हमारे मुर्शिद गिरामी हुज़ूर दीवान करीम हुज़ूर गरीब नवाज को अल्लाह करीम सिर के साथ सलामती के साथ उम्र फिर भी नसीब फरमाए, और आपका साया हमारे सरों के ऊपर सलामत रहे। हमारे यहाँ एक तरफ बताता हूँ।